I'm Esther William, and I'm the principal of Alexander Memorial Higher Secondary School. It's one of the oldest missionary schools of Jammu, established by the Church of Scotland in the year 1892. Good evening, everyone. It's nice to be on the channel and talk about myself. I really don't know where to begin, but let me just introduce myself. I'm Esther William, and I'm the principal of Alexander Memorial Higher Secondary School. It's one of the oldest missionary schools of Jammu, established by the Church of Scotland in the year 1892. And I have been heading the institute since last 32 years. So I came to Jammu after my marriage to a very smart and a young police officer, Johnny William, who recently retired as IGP, and life with him has been beautiful. I have two daughters, Nafisa and Delight, and both of them are strong, independent, and forward-looking women of today's times, having their own professions. Delight is married and is in Chandigarh. We are Christians, but she's married to a Jat Sikh boy, so that shows that we are all there for love, and it doesn't matter what background you come from. Zaruri kya hai ki tum ek dusre ko chahte ho, kyunki zindagi usse khoobsurat ban jati hai. My elder daughter Nafisa, like I said, is a fashion designer. She's based in Delhi, and I'm the proud mother of these two girls. Delight is a theatre activist. She's a theatre performer and conducts classes for small children, teaches them acting skills, and in fact she uses theatre tools for training teachers to become better in the profession. Zindagi Jammu mein aakar naye sire se jab शादी के बाद कोई शुरुआत करता है तो मुश्किलें आती हैं. मुझे भी आई. मैं लुधियाना से थी और बेसिकली यूपी से हूँ, इलाहाबाद से हूँ, बट मेरे पेरेंट्स उस टाइम लुधियाना में थे. और ऑल्दो वी आर नॉट पंजाबीज, बट स्टिल जम्मू आकर लगा जैसे छोटा सा शहर है. पता नहीं कैसे एडजस्टमेंट होगी. हस्बैंड पुलिस ऑफिसर थे तो ट्रांसफर्स और इधर उधर उनका पोस्टिंग्स हो जाती थी. मेरे ये एक चैलेंज था, मगर सुंदर बात और अच्छी बात ये थी कि मेरे लॉज मेरे साथ थे, और उसमें मुझे कभी कोई दिक्कत नहीं आई, कोई प्रॉब्लम नहीं आई, क्योंकि मम्मी वाज ऑलवेज देयर फॉर मी. माय फादर इन लॉ वाज अ बिशप, एंड ही वाज अ वेरी वेरी एनिग्मैटिक पर्सनैलिटी. उनका नाम जम्मू के उन चंद लोगों में से आता है जो कभी भी शहर में कोई प्रॉब्लम होती थी तो बिशप अजीज विलियम को, जिनको फादर विलियम के नाम से जाना जाता था, तो लोग उनको बुलाते थे. कोई भी कमेटी हो, चाहे वो राजभवन हो, चाहे वो चीफ मिनिस्टर्स का कोई मीटिंग होती थी, तो वो उन बड़े लोगों में, दिग्गज बड़े लोगों में माने जाने जाते थे. But unfortunately, soon after my marriage, he passed away, and I was left with two daughters and my mother-in-law. वक्त कैसे निकला पता ही नहीं चला. बच्चे कब बड़े हुए, schools, school के बाद college, दोनों बच्चे मेरे, दोनों बेटियाँ मेरी convent में पढ़ी पहले, उसके बाद बड़ी वाली Nafisa went to Auckland House School, Shimla. और छोटी वाली फिर कुछ देर के वहाँ गई और फिर वापस
adjustment na hone ki wajah se she came back to Jammu. And that was again a challenge for me. ये मदर्स को समझना है कि हर बच्चा एक जैसा नहीं होता, तो थोड़ी मुश्किल आई, थोड़ी उसको डांट पड़ी, मगर उसने अपना पॉइंट प्रूव किया कि शहर कोई भी हो, स्कूल कोई भी हो, आपको जो बनना है आप बन सकते हो. और उसको पहले मैंने कोशिश की कि वो वापस कॉन्वेंट में जाए, बट शी डिडंट वांट टू गो, शी वेंट टू द आर्मी स्कूल. तो वहाँ पर भी उसको शायद मैंने इसलिए डाला था कि सकती होगी और कोई उसको जानेगा नहीं, इसलिए बेटर है एक अनजान टूर स्कूल में सफारी में उसको मैंने डाला था. ये बात मैं क्यों बता रही हूँ, क्योंकि मदर्स को फैमिलीज को ये समझना है. वहाँ कुछ देर हो रही, उसके बाद उसकी सिलेक्शन कोरिया जाने की हो गई. शी वेंट कोरिया एज अ बेस्ट गाइड. और जब वो लौटी तो काफ़ी सिलेबस आगे पीछे हो गया था. And naturally, she had difficulties in completing the course. However, I took her out from there and brought her back to my school, Alexander Memorial Grammar School, right? And she did brilliantly well, in spite of the differences in the state board and the CBSE board. And while she was in Shimla, she was in ICSE. यहाँ से करके she went back to convent, did her plus two, then went, got selected to St. Stephen's. She did a BA graduation course from Delhi University. And शुरू से ही उसका interest theatre में रहा. शुरू शुरू में छोटी थी तो बलवंत ठाकुर जी के साथ वो theatre करती थी. जैसे वो school में 9th-10th में आई तो फिर she joined मुश्ताक डॉक्टर सर, और उनके साथ वो बहुत देर तक बनी रही. अभी भी उसने थिएटर दिल्ली जाकर एनएसडी ज्वाइन किया और अपनी एक जर्नी उसने उस तरीके से करी. नफीसा जो थी मेरी बड़ी डॉटर, शी परसूड फैशन डिजाइनिंग. ऑल्दो शी डिड इंग्लिश ऑनर्स फ्रॉम सेंट स्टीफन्स आल्सो, बट आई एंश्योर्ड दैट बोथ माय चिल्ड्रन did their post graduations, did their B.Ed. Some training or the other is very important for girls. ये मेरा मानना है. तो उन दोनों बच्चों ने B.Ed करी, मगर वो fashion designing में निकली और ये theatre में निकली. तो मैं समझती हूँ as a mother, as a teacher, as a principal, ये मेरी बहुत बड़ी achievement थी कि मेरे दोनों बच्चे बिल्कुल फर्क थे एक दूसरे से. There was a lot of bonhomie, there was a lot of understanding, and as parents we were finding it very difficult कि दो different बच्चों को अपने अपने careers बनाने का मौका देना. Especially Johnny, my husband, being from wealth force, तो सबकी उम्मीदें यही थी कि KS करेगी, दोनों में से एक बच्चा medicine करेगा, engineering के लिए जाएंगे, I was in education तो शायद school संभालेंगे, but ऐसा नहीं हुआ. Both pursue different things, and we feel very, very proud for letting them do, for giving them the wings that they wanted, and for letting them fly. ये बात मेरा सबके साथ करना बड़ा जरूरी है, क्योंकि आज के टाइम में parents accept नहीं करते इस बात को कि उनके बच्चे फर्क हैं, और वो अलग streams select करना मांगते हैं, अलग career select करना मांगते हैं. और ये दिक्कत मैं school में भी देखती हूँ. पांच नंबर कम आ जाए क्लास फोर के बच्चे को तो पेरेंट्स आकर उसकी बेइज्जती कर देते हैं, बेटा ये कैसे हो गया, पांच नंबर तेरे कम कैसे आ गए. तो तेरी बहन को देख, उसने 98 पॉइंट लिए, तेरे 87 कैसे आ गए. बच्चे हैं, रोबोट्स नहीं है, मशीन नहीं है, दोनों का मेमोरी एक जैसी नहीं है, दोनों की थिंकिंग एक जैसी नहीं है. कई बार पेरेंट्स को मैं ये भी पूछती हूँ, सर आपका अपना रिजल्ट कैसा था, आपने 9th क्लास में कितने नंबर लाए. फिर थोड़े से वो चुप हो जाते हैं, कहते हैं मैम वो जमाना अलग था, आजकल मार्क्स के बगैर कुछ है नहीं. मैं यहाँ थोड़ा सा डिफर करती हूँ कि अगर बच्चे के अंदर कोई लियाकत है और वो कुछ करना मांगता है तो उसको एक मौका दीजिए. मे बी
with proper strategies, with proper planning. I don't say let the child get into any profession you are unaware about. Usko study karne dijiye, research karne dijiye. But at the same time, allow the child to breathe. Don't stifle him in an atmosphere which he's uncomfortable or she's uncomfortable. तो मेरी ये एजुकेशन की जो जर्नी रही उसमें बड़े उतार चढ़ाव भी देखे, क्योंकि जो मेरा स्कूल है वो एक माइनॉरिटी इंस्टीट्यूट है और फार फ्लंग एरियाज के जो बच्चे आते हैं, खासतौर से मेरे पास रजौरी, पुंछ, भादरवाह, डोडा, संगलगान, उधमपुर, यहाँ के बच्चे हैं और इनके पेरेंट्स गवर्नमेंट सर्विसेज में हैं और इधर उधर पोस्टेड रहते हैं, तो उनके लिए हमको मेंटोरिंग भी करनी पड़ती है। उनको एक गांव से, बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट से बच्चे आकर जब शहर में आते हैं तो उनको बहुत सारी अट्रैक्शंस नज़र आती हैं, बहुत सारी चीज़ें उनका मन करता है करने का, तो पढ़ाई के लिए वो इंटरेस्टेड होते हैं, अच्छे भी होते हैं। फिर भी 100% मदर्स को भी हमें साथ साथ एजुकेट करना पड़ता है, उनके जो रिलेटिव्स होते हैं उनको एजुकेट करना पड़ता है कि करियर चॉइसेस कैसे बनाएं, शहर में आके कौन से ट्यूटोरियल्स हैं। रिसेंटली मैं आपको बताऊं कि एक मदर हैं, वो नर्स हैं और संगलदान में पोस्टेड हैं, फादर उनके पुलिस में हैं, किसी के साथ वो PSO हैं किसी DIG के साथ। अब उनके चार बच्चे हैं, जो बड़ी बेटी है वो 9th में है और बाकी तीन बच्चे 5th, 4th, 2nd और UKG में है। अब ये बच्ची अकेली रहती है, एक सर्वेंट है और इन तीनों बच्चों का ख्याल रखती है, पढ़ती है, 9th क्लास डिफिकल्ट है। मेंटरिंग की जो मैं बात कर रही हूँ वो इससे कर रही हूँ कि बहुत सारे प्रिंसिपल्स को, टीचर्स को ये करना चाहिए। मैं इसमें कोई बढ़ाई अपनी नहीं कर रही, बट आई एम जस्ट वॉन्टिंग टू शेयर समथिंग। मदर आई मुझे कहने लगी कि मैम ट्यूशन नहीं मिल रहे हैं, हम बड़ी दूर जम्मू में एक एरिया है वहाँ रहते हैं, आई विल नॉट नेम इट, आई विल नॉट डिस्कस विद फैमिली, बट वहाँ ट्यूशन नहीं मिल रही हैं, क्या करें। मैंने डेली एक्सेल उठाया, मैंने ट्यूटोरियल्स वाला सेक्शन देखा, मैंने चार जगह फ़ोन किया, जो सूट करता था, जो बंदा वहाँ जाने के लिए तैयार था उसके साथ रब्ता किया। फिर फर्स्ट यूनिट में बच्चे के जब मार्क्स कम आए तो आई कॉल्ड द मदर, आई से देखिए ऐसे नहीं चलेगा, बच्चा खाना बना रहा है, बच्चों भाई बहनों की रुकावट कर रहा है, आप कुछ इसके बारे में सोचिए, बच्चे 9th में जो है उसके लिए तो बड़ा मुश्किल हो रहा है ये। तो मदर से कि मैम आप बताइए मैं क्या करूँ, मैं महीने में एक बार या दो बार आ सकती हूँ। मैंने कहा अच्छा, अगेन आई टुक डेली एक्सेल्स, आई ओपन द पेज एंड टिफिन डिपॉजिट्स के काफ़ी आजकल न्यूज में आते रहते हैं, तो मैंने टिफिन वाले से बात की, मैंने कहा भैया ऐसे ऐसे है, रिसर्च होती है हमारी इतने बजे, आप क्या 4 टिफिन डिलीवर कर सकते हो। वो मान लिया और मैं ये एक कहानी के तौर पर बता रही हूँ कि आज मेरे स्कूल में कम से कम 10 टिफिन आते हैं उन बच्चों के जिनकी मदर्स काम करते हैं। सो सोल्यूशन ढूंढने से सोल्यूशन, these are small things but they matter a lot, and I hope this girl is able to do well in her 9th class exam. Bachche bhi khush hain aur parents bhi bade khush hain. About me further, I am a social worker also. Main ajo NGOs ke sath juri bhi hu. Jammu bahut pyara shehar hai aur logon ko kaam karne ka shauk hai, magar थोड़ा सा उनको गाइडलाइन अगर दी जाए तो इट्स ऑलवेज गुड। आई कीप एक्सपेरिमेंटिंग। अब एनजीओज बहुत हैं, लोगों के पास शायद पैसा भी है पर टाइम नहीं है उनको डिफरेंटली एबल बच्चों के साथ बैठना, उनके साथ वक्त गुजारना, या ओल्ड एज होम्स में जाना, पैसा दे देते हैं, कपड़े दे देते हैं, फ्रूट्स ले लेंगे, बट ओल्ड पीपल नीड टाइम एंड रिसेंटली यूर चिल्ड्रन ऑल्सो नीड योर टाइम। सो आई एम एसोसिएटेड विद सहयोग इंडिया, आई एम द प्रेजिडेंट ऑफ दैट NGO। डोनेशंस की बात
आई तो उसके लिए एक तरीका हमने ढूंढा कि अगर हम किसी से कहते हैं 2000 ले लो या 11000 ले लो या 5000 ले लो तो मुश्किल होता है, तो हमने एक स्कीम निकाली 365 डिनर की, 365 डेज एंड 1 रुपी पर डे। अगर हमने 100 बंदे अपने मेंबर्स बना लिए तो उनको 1 रुपी पर डे देना है, और इसके लिए बच्चे भी खुशी से देने के लिए राजी हो गए। तो वी आर इन दैट प्रोसेस वेयर वी आर मेकिंग मेंबर्स, लेट्स होप वी आर एबल टू कलेक्ट सम अमाउंट एंड गिव इट फॉर अ गुड पर्पस, फॉर अ गुड कॉज। और इसी तरीके से नारी जागरण नाम से एक संस्था है, उसके साथ भी मैं जुड़ी हूँ, और वुमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप्स बनाने में, या लेट अस से कहीं कपड़े या मेडिकल एड या कुछ ऐसे कंबल वगैरह देने होते हैं तो कई बार मुझे लगता है आई हैव बिकम अ परमानेंट बेगर, बट आई डोंट माइंड इट बिकॉज इट इज़ गोइंग फॉर अ गुड कॉज। और बड़े अच्छे लोग मिल जाते हैं रास्ते में जो इसके साथ जुड़ जाते हैं। बीइंग द वाइफ ऑफ अ पुलिस ऑफिसर, माय एंटायर जर्नी हैज बीन विद द पुलिस वाइफ्स वेलफेयर एसोसिएशन, उसके साथ भी हमने बहुत काम किया। जम्मू वासियों को मालूम है कि हर डिस्ट्रिक्ट में एक वेलफेयर सेंटर होता है, और वहाँ पे लेडीज स्पेशली विडोज जो हैं हमारे मार्टियर्स की, वो हाथ के काम करती है, बड़े खूबसूरत नमदे बनाती हैं, बड़े खूबसूरत टेबल क्लॉथ्स बनाते हैं, और कंबल बनते हैं, सूट्स बनते हैं, दुपट्टे बनते हैं, मसाले पैक होते हैं। तो इन सारी चीज़ों को साल में 2 बार, एक बार श्रीनगर में और एक बार जम्मू में, थ्रू दिस मेलास वी ट्राई टू जनरेट सम अमाउंट, वी ट्राई टू जनरेट सम मनी। अगेन वर्किंग फॉर द पुलिस वाइफ्स, इट्स बीन अ ब्यूटिफुल जर्नी। बहुत सालों तक मैं पुलिस पब्लिक स्कूल की मेम्बर रही, और एक छोटा सा कॉन्ट्रीब्यूशन मेरा वहाँ भी रहा। तो आई थिंक अगर एक औरत चाहे तो वो अपनी मैक्सिमम पोटेंशियल यूटिलाइज कर सकती है। हाँ, ये ज़रूर है कई बार मुझे लगता था कि मैं शायद घर को टाइम नहीं दे पा रही हूँ, बट माई मदर इन लॉ वॉज ऑलवेज देयर एंड शी वुड टेल मी Esther, you don't worry about the children, you go, I'm there, I'm taking care. So that was a big help. And I think jo young mother-in-laws aajkal ki generation ki hain, wo bhi apni daughter-in-laws ko bahut support karti hain, aur karna bhi chahiye, kyunki I feel a woman is your best buddy, your best friend in times of need. I don't believe ki aurat aurat ki dushman hoti hai, wo zamane gaye, padhi likhi mother-in-laws hain aur padhi likhi daughter-in-laws hain, aur badi achhi talmel ke sath samaj aur parivar chal sakta hai. Aur I really don't know what more to share about myself. I'm still working as principal of Alexander Memorial School, and I wish to really contribute more and more to the society wherever the need arises. Thank you.